हेलो दोस्तों, तो आज मैं आप लोगों को एक उषा का सीलिंग फैन अनबॉक्स करके दिखाने वाला हूं, जो कि मैं इसे फ्लिपकार्ट से मंगाया था। तो उसी को अनबॉक्स करके दिखाने वाला हूं। ये रहा मेरा मोटर का बॉक्स। तो चलिए देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या क्या रहता है। उसी को ओपन करके देखते हैं कि इस बॉक्स के अंदर क्या क्या है, जो कि अभी बॉक्स ओपन हो रहा है दोस्तों। ये रहा बॉक्स के अंदर कुछ कैप दिया है, मतलब ऊपर नीचे जो कैप लगाते हैं फैन को सीलिंग लगाने के बाद, जो कैप वही कैप है दिया है। और ये रहा इसका मोटर, फैन का मोटर। और ये रॉड दिया है फैन को सीलिंग में लटकाने के लिए। और ये एक दूसरा कैप, और ये बॉक्स रहा। और इसके अंदर नट बोल्ट भी दिए हैं कसने के लिए, सीलिंग में लटकाने के लिए नट बोल्ट भी दिया है इसमें। और ये रहा फैन का ब्लेड, जो कि ये फैन 3 ब्लेड का है। और मैं बता दूं, इस ब्लेड का साइज 1200 mm का साइज है। 1200 mm का है ये ब्लेड। इस ब्लेड का साइज 1200 mm है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि इस फैन का एयर फ्लो जो है 225 CFM है दोस्तों, 225 CFM है। और ये इस फैन का ब्लेड, जो कि 3 ब्लेड है दोस्तों, मतलब 3 ब्लेड का ये फैन है। ये रहा इस फैन का ब्लेड, जो कि काफ़ी लाइट वेट है दोस्तों, और काफ़ी सुंदर भी है। काफ़ी लाइट वेट है, काफ़ी सुंदर भी है दिखने में दोस्तों ये ब्लेड। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों को एक ब्लेड दिखा दिया हूँ, बाकी 2 ब्लेड इस पॉलीथीन में है, इसे मैं बाहर नहीं निकालूंगा। जो कि मैं आप लोगों को एक ब्लेड दिखा दिए हैं निकाल करके बाहर। और ये रहा ब्लेड का डिब्बा दोस्तों। इसी डिब्बे में 3 ब्लेड पैक था दोस्तों। ये लिखा है उषा ट्रम्प प्लस, जो कि ब्लेड के डिब्बे में लिखा हुआ है उषा ट्रम्प प्लस। और बता दूं दोस्तों, मैं इस फैन का शायद 2 ईयर का वारंटी है। और ये फैन इस बॉक्स में अगर आप लोगों को कुछ दिखाई दे रहा होगा तो दोस्तों आप लोग पढ़ लीजिएगा जो मेंशन है। ये रहा दोस्तों, आप लोगों को अगर दिखाई देगा तो पढ़ लीजिएगा आप लोग। जो लिखा होगा आप लोग अगर दिखाई देगा तो पढ़ लीजिएगा। ये बार कोड दिया है, इसे आप लोग स्कैन करके और अधिक जानकारी ले सकते हैं इसके बारे में। ये इस फैन का मोटर है दोस्तों, जो कि पॉलीथीन में पैक है दोस्तों। ये मोटर का पॉलीथीन में पैक है, जो कि अभी बाहर निकल रहा है दोस्तों ये मोटर। ये रहा इस फैन का मोटर, जो कि नीचे का इसका भाग दिखने में काफ़ी सुंदर है, काफ़ी लाइट वेट भी है। और ये रहा मोटर, ये रसीद है दोस्तों। ये रसीद है फैन का, ये शायद रसीद था दोस्तों को। ये रॉड है सीलिंग को लटकाने के लिए, सीलिंग में इस फैन, जो कि ये इसमें कैपेसिटर भी दिया है, उषा कंपनी का कैपेसिटर भी लगा है इस मोटर में।
ये ऊषा लिखा हुआ है कैपेसिटर के ऊपर, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ऊषा का कैपेसिटर। और इस मोटर में बारकोड भी दिया है, जो कि आप लोग इसे स्कैन करके और अधिक जानकारी ले सकते हैं। ये इस बारकोड को स्कैन करने के बाद, और इस मोटर में ऊषा का बैंडिंग भी है, लोगो भी लगा हुआ है इस मोटर में। ये नीचे का इसका फैन का जो भाग है दिखने में काफ़ी अच्छा दिख रहा है दोस्तों। ये दिखने में, ये देखिए कितना लाइट वेट है दोस्तों, काफ़ी सुंदर है दिखने में दोस्तों। और ये रहा इसका कैप। इस मोटर ही इस बॉक्स में ऐसे कुछ इस तरीके से रखा हुआ था। तो चलिए दोस्तों, ये मेरा फैन अभी सीलिंग में लग चुका है, तो जो कि काफ़ी अच्छा दिख रहा है दोस्तों। ये दिखने में काफ़ी सुंदर है। तो चलिए इसे मैं चालू करके देखते हैं कि कितना साउंड करता है ये फैन। ये रहा, मैं चालू कर देता हूँ इसे कि कितना साउंड करता है ये। मैं चालू करके बता सकते हैं। जो कि आप लोग देखिए कि ये फैन कितना साउंड कर रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा साउंड नहीं करता रूम के अंदर। आपको कोई दिक्कत नहीं होगा दोस्तों इसके साउंड से। बहुत अधिक साउंड नहीं करता, इतना साउंड हर एक फैन करता है दोस्तों। अधिक साउंड नहीं करता, जो कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसके साउंड से। इसके साउंड से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा आप लोगों को। ये फैन दिखने में काफ़ी सीलिंग में लटकाने के बाद काफ़ी अच्छा दिखता है ये फैन दोस्तों। ये देखिए कुछ इस तरीके के लुक में आता है, जो कि काफ़ी अच्छा दिख रहा है। ये फैन काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों को एक उषा का ही फैन 8-9 साल पुराना दिखाते हैं कि वो फैन कितना साउंड करता है। तो चलिए उसे दिखाते हैं हम लोग। जो कि ये फ़ैन दोस्तों 8-9 साल पुराना हो चुका है, फिर भी अभी ये फ़ैन ठीक ठाक से वर्क कर रहा है। हाँ, बीच में इसका कैपेसिटर ख़राब हो गया था, लेकिन मैं उसका कैपेसिटर चेंज कर दिया था। जो कि इसमें उषा का कैपेसिटर लगा था, जो कि मुझे लोकल मार्केट में उषा का कैपेसिटर नहीं मिला, तो मैं इसमें अदर कंपनी का कैपेसिटर लगा दिया। इसके बाद भी मेरा फैन ठीक ठाक से चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। जो कि लोकल मार्केट में उषा का कैपेसिटर अधिक जल्दी नहीं मिलता, तो उससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये भी फैन 8-9 साल पुराना है, जो कि ठीक ठाक से वर्क कर रहा है और अच्छी कंडीशन में है। तो चलिए दोस्तों, मैं इस वीडियो को और उस फैन का पिछले वाले फैन का वज़न जो 4.1 किग्रा का था और 78 वाट का वो फ़ैन था दोस्तों। तो ओके दोस्तों, थैंक यू, धन्यवाद।